पनीर बिरयानी की खुशबू सूंघकर साहब हमारे ऊपर इतना खतरनाक हमला कर देगा कि हमें पनीर बिरयानी बनाना इतना महंगा पड़ जाएगा। जैसे कि आपने पिछले ब्लॉग में देखा था, हमने यहाँ पर चाय बनाई थी और हम सभी भाइयों ने लपेट, फिर हम अपने लिए बिरयानी बनाने लगते हैं और यहाँ पर हम अपना प्याज व्याज सभी कुछ काटते हैं और यहाँ पर धुलने के लिए ले आते हैं चावल, और भैया यहाँ पर धुलकर लेकर आते हैं। तभी हम आलू काटने लगता हूँ मैं, फिर उसके बाद मैं पनीर काटने लगता हूँ। पनीर को काटने के बाद भैया करिया को चढ़ा देता हूँ अपने चूल्हे पर और भैया धुआं आग लगा देता हूँ यहाँ पर। तभी मैं पत्ता पत्ता डालता हूँ और भैया पनीर को डालते हैं। मिर्ची तो इतनी डाल देते हैं कि पूरी कढ़ाई लाल ही लाल हो जाती है। उसके बाद धुआं आग लगाते हैं इसमें। उसके बाद हमने जो सब्जियां काट रखी थी सारी, एक एक करके सारी सब्जियां डालते हैं इसमें बड़ी बड़ी, और भैया यहाँ पर चावल डालते हैं लास्ट में और धनिया काट कर भी डाल देते हैं। तभी हमें दिखता है भैया एक सांप जो कि हमारी तरफ ही आ रहा होता है। इसके बारे में नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगा। आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और फॉलो भी करो।